आपनको स्वागत ओडिशा हेल्पर रे आसुछि बात्या। आजिर टॉपिक आसुछि बात्या केबे एवं केउठी माड हेबाकु चाउछि बात्या। यार प्रभाव रे केते हेबो वर्षा एवं केते पवन बोइबो सब किछि डिटेल्स रे वीडियो माध्यम रे आपनको जानिबा को मिलिबो। वीडियोटी को फास्ट टू लास्ट टाइम देखिबे। ओडिशा हेल्पर को प्रथम करी आस्थिले तळ रेड कलर सब्सक्राइब बटन से क्लिक करिवे, नोटिफिकेशन बेल को ऑल करि नेबे। एई भली वीडियो सर्वप्रथम आपनक पाखरे पहुंची पारिबो। ओडिशा को माडी आसुछि आउ एक बात्या। यार प्रभाव रे ओडिशा रे प्रबल प्रबल वर्षा सह यथेष्ट परिमाणर पवन बोहिबार संभावना रही। डीप डिप्रेशन रूप नहीं सारी। आसंता काली ठारू राति प्रबल प्रबल वर्षा हेबारे ओडिशा रे यथेष्ट संभावना रही। ओडिशा पाणीपाग सूचना अनुसार यही आसुथुबा बात्याटी पुरी उपकूल में माड़ होबार संभावना रही। यह 4 तारिख दिन पुरी उपकूल में लैंडफॉल करिबो एवं लैंडफॉल करिला बेले पवनर बेग 80 ରୁ 100 किलोमीटर प्रति घंटा रहिबाकु चाहुछि। प्रभाव में ओडिशा रे 2 ରୁ 3 दिन प्रबल प्रबल वर्षा हेबाकु चाहुछि। आसंता काली राति ठारू आरंभ हेबाकु चाहुछि वर्षा। मुकाबिला पाई ओडिशा सरकार एवं ओड्राफ टीम मध्य प्रस्तुत रही। बात्यार प्रभाव में ओडिशा एवं आंध्र उपरे यथेष्ट प्रभाव पड़िबार संभावना रही।